हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रेक्सकफ डीएक्स सायरप की। रेक्सकफ डीएक्स सायरप एक सूखी खांसी और एलर्जी वाली खांसी में दी जाने वाली दवाई है। दोस्तों, इसमें 3 तरह के मुख्य घटक होते हैं। इसमें डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड खांसी को कम करने में मदद करता है। क्लोरोफेनोइन मेलिलेट एलर्जी, छींक आना, नाकबंद जैसी समस्याओं को दूर करता है। दोस्तों, ये गले की खराश और गले की जलन को भी कम करता है। दोस्तों, रेक्सकफ डीएक्स सायरप आपको किसी भी केमिस्ट पर आसानी से मिल जाएगा। इसे आप डॉक्टर की सलाह से उपयोग में ले सकते हैं। दोस्तों, हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में हमें जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो हम किस दवाई को लेकर बनाएं कमेंट में हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।